तो गाइस आज हम ऐसे पेड़ के पास पहुंच चुके हैं जिससे बड़े बूढ़े बच्चे जवान सब मजे ले सकते हैं। तो देखो मैं क्या करके दिखाता हूँ इस पत्ते में से कैसा आवाज आता है। भाई मोबाइल पकड़ना जरा 1 मिनट। इस पत्ते को लेना है और ऐसे जोर से बजाना है। देखो कैसा आवाज आता है। दूसरा दिखाता हूँ। देखो ये पत्ते को लिया, ऐसे रखा और ऐसे बजाया, कैसा मस्त आवाज आया।